बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज हमारा टॉपिक है कार्डिक साइकिल। ठीक है, कार्डिक साइकिल जो होता है ये क्या होता है, इसको पहले हम डिफ़ाइन करते हैं। देखिए, आपका जो दिल होता है इसका जो एक साइकिल दूसरे साइकिल से शुरू होने से पहले जो एक साइकिल जो होता है जो कंप्लीट होता है वो 0.8 सेकंड में कंप्लीट होता है। और विगर ने इसको दरियाफ्त किया था कि एक हमारा जो कार्डिक साइकिल होता है 0.8 सेकंड में कंप्लीट होता है। देखो, दिस इज़ द पीरियड फ्राम द बिगिनिंग ऑफ वन हार्ट बीट टू द बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट हार्ट बीट। एक हार्ट बीट के शुरू होने से दूसरी हार्ट बीट के शुरू होने से पहले तक का जो टाइम होता है उसको हम कार्डिक साइकिल कहते हैं। Each cycle is initiated by generating the action potential in SA node। ये पिछले टॉपिक में मैंने बताया है, जब आपका दिमाग मैसेज भेजता है, एक्शन पोटेंशियल भेजता है SA नोड के बाद, उसके बाद आपका साइकिल शुरू होता है। ड्यूरिंग सिस्टोल कार्डिक मसल कंट्रैक्ट, ब्लड लीव द हार्ट। ठीक है, जब सिस्टोल होता है तो उस वक्त क्या होता है, कार्डिक मसल जो होते हैं ये कंट्रैक्ट करते हैं और ब्लड जो होता है वो सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में चला जाता है। ड्यूरिंग डायस्टोल कार्डिक मसल रिलैक्स, ब्लड फिल इनटू द हार्ट। जब डायस्टोल होता है तो कार्डिक मसल क्या करते हैं, ये रिलैक्स होते हैं और ब्लड दोबारा इनके हार्ट में आ जाता है। कार्डिक मसल वाज डिस्कवर्ड बाय विगर। विगर एक साइंसदान था, ठीक है, उसने कार्डिक मसल को क्या किया था, डिस्कवर किया था। और ईच साइकिल इज़ कम्प्लीटेड इन 0.8 सेकंड। और उसने बताया था कि ए साइकिल जो कंप्लीट होता है वो 0.8 सेकंड में कंप्लीट होता है एक साइकिल। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे स्टेजेस ऑफ कार्डिक साइकिल। कार्डिक साइकिल की जो स्टेजेस होती है ना, एक को हम कहते हैं एट्रियल सिस्टोल, दूसरा जो होता है एट्रियल डायस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल, वेंट्रिकल डायस्टोल। जब हमारे एट्रिया जो होते हैं ये सिस्टोल होते हैं, मतलब ये कंट्रैक्ट करते हैं, तो ब्लड लीव द एट्रिया एंड इंटर इनटू द वेंट्रिकल। फिर ये एट्रिया को छोड़ देता है ब्लड और वेंट्रिकल में चला जाता है। एट्रिया डायस्टोल में क्या होता है, एट्रिया रिलैक्स होते हैं एंड ब्लड फिल इनटू द एट्रिया। और जब एट्रिया रिलैक्स होते हैं तो ब्लड फिर इनके अंदर आ जाता है। ठीक है, अच्छा, वेंट्रिकल जो सिस्टोल होता है इसकी 3 स्टेजेस होती हैं और वेंट्रिकल जो डायस्टोल होता है इसकी भी 3 स्टेजेस हैं। वेंट्रिकल जो सिस्टोल है इसकी जो पहली स्टेज है, वेंट्रिकल जो सिस्टोल है इसकी पहली स्टेज को कहते हैं आइसोवोलोमेट्रिक कंस्ट्रक्शन ऑफ वेंट्रिकल। इसमें क्या होता है, वेंट्रिकल कंट्रैक्ट बट वॉल्यूम ऑफ ब्लड रिमेन द सेम। मतलब इसमें ये होता है कि आपका ये जो हार्ट होता है, अब ब्लड जो होता है इस एट्रिया से इस वेंट्रिकल में आ गया। अब ब्लड ये क्या करता है, ये एक वाल्व है, एक ये वाल्व है, ठीक है, इसको हम कहते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। अब ब्लड जब इसमें आता है तो पहला स्टेज में ये होता है कि इसकी दीवारें आपस में कंट्रैक्ट होती हैं और ब्लड को इस तरह करती हैं। तो ये ब्लड कहता है यार ये तो जगह तंग हो रही है, क्यों ना मैं पीछे चला जाऊँ। तो फिर क्या होता है, जो एट्रियो वेंट्रिकुलर जो वाल्व होते हैं ये बंद हो जाते हैं और फर्स्ट हार्ट साउंड जो होती है पैदा होती है। ये लिखा हुआ है वेंट्रिकुलर कंट्रैक्ट बट द वॉल्यूम ऑफ ब्लड रिमेन द सेम। तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व इज क्लोज, बंद हो जाते हैं, फर्स्ट हार्ट बीट इज साउंड इज प्रोड्यूस। तो पहली साउंड जो होती है वो यहाँ पर पैदा होती है। मैक्सिमम इजेक्शन फेज, मैक्सिमम ब्लड लीव द वेंट्रिकल एंड इंटर इनटू द सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। अब मैक्सिमम ब्लड जो होता है वो यहाँ से रिलीव होकर ना आगे सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में आ जाता है। फिर बाकी जो इसके अलावा जो पीछे थोड़ा सा ब्लड बह जाता है तो फिर तीसरी स्टेज में वो बह जाता है। रिमेनिंग ब्लड लीव द वेंट्रिकल एंड इंटर इनटू द सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। अब इसके बाद जो पीछे जो ब्लड रह जाता है छोड़ा होता है, वो जो रिमेनिंग ब्लड होता है वो जो होता है वो इसको छोड़कर फिर जाता है आगे। ठीक है, वेंट्रिकल आ जाता है डायस्टोल।
इसकी भी 3 स्टेजेज हैं। आइसोवोलोमेट्रिक रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल, जब वेंट्रिकल रिलैक्स हो जाते हैं तो फिर ब्लड जो होता है आपका इस एट्रिया से फिर इसमें आ जाता है, ठीक है। अच्छा, फिर क्या होता है, वेंट्रिकल रिलैक्स बट द वॉल्यूम ऑफ ब्लड रिमेन द सेम, फिर इसमें ब्लड आ जाता है। फिर सेमिन्यूनल वाल्व, अच्छा फिर क्या होता है, फिर जो आगे जो ये जो रिलैक्स हो जाते हैं, ब्लड जो पहले चला गया नाली में वो कहता है यार मैं बड़ी तंग जगह पर आ गया, क्यों ना मैं पीछे चला जाऊँ, वो रिलैक्स हो गया। फिर ये जो वाल्व होते हैं इसको हम कहते हैं वेंट्रिकुलर वाल्व, सेमिलूनर वाल्व। ये वाल्व क्या होता है, फिर ये बंद हो जाता है। फिर जब ये बंद होता है तो सेकंड हार्ट साउंड पैदा हो जाती है। देखो ये लिखो सेमिलूनर वाल्व क्लोज, सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस। रैपिड फ्लो, मैक्सिमम ब्लड लीव द एट्रिया एंड इंटर इंटर वेंट्रिकल, फिर ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड जो होता है पहले फेज़ में इधर से इधर तक आ जाता है। फिर वो कहता है थर्ड हार्ट साउंड पैदा होती है। रिड्यूस फ्लो, बाकी जो रिमेनिंग ब्लड होता है चौथे स्टेज में कहता है रिड्यूस फ्लो, रिमेनिंग ब्लड लीव द एट्रिया एंड इंटर इनटू द वेंट्रिकल, रिमेनिंग ब्लड जो होता है फिर वो एट्रिया को छोड़कर वेंट्रिकल में आता है। तो इस तरह आपकी चौथी हार्ट साउंड पैदा हो जाती है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट हम पढ़ते हैं हार्ट साउंड, जो दूसरा टॉपिक होता है। देखो हार्ट साउंड आर हेयर्ड विद द हेल्प ऑफ द स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप डिस्कवर्ड बाय लेनन। लेनन जो था ये एक साइंसदान था, इसने क्या किया था, इसने हार्ट जो होती है ना स्टेथोस्कोप को ईजाद किया था, जिससे आप हार्ट साउंड सुन सकते हैं। टोटल जो होती हैं ये 4 हार्ट साउंड होती हैं, ठीक है। देयर आर 4 हार्ट साउंड होती हैं। फर्स्ट 2 आर हेयर विद स्टेथोस्कोप, पहले 2 जो होती हैं ना वो आप स्टेथोस्कोप की मदद से सुन सकते हैं। थर्ड हैव बीन सोन हेयर विद माइक्रोफोन, तीसरी हार्ट साउंड जो होती है वो आप माइक्रोफोन की मदद से सुनते हैं। फोर्थ साउंड हेयर विद द फोनोकार्डियोग्राम, और चौथी जो साउंड होती है ना वो आप सुनते हैं फोनोकार्डियोग्राम से। इसके बाद वो कहता है फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड कब पैदा होती है। मैंने पीछे जो आपको टॉपिक पढ़ाया है जिसमें फर्स्ट हार्ट साउंड कब पैदा होती है, सेकंड हार्ट साउंड कब पैदा होती है, बिल्कुल वही टॉपिक आपने इधर डिटेल में लिख लेना है, ठीक है। फिर आता है मरमर, द एबनॉर्मल हार्ट साउंड, अगर हार्ट साउंड एबनॉर्मल है तो उसको हम कहते हैं मरमर। दिस इज प्रोड्यूस ड्यू टू द टर्बुलेंस ऑफ ब्लड फ्लो इन द हार्ट चैम्बर, जब आपके हार्ट के चैम्बर में ब्लड के फ्लो में टर्बुलेंस आ रही हो। इफ़ हार्ट रेट इंक्रीज आकर ट्रैकीकार्डिया, अगर हार्ट रेट आपकी ज़्यादा है तो उसको हम ट्रैकीकार्डिया कहते हैं। इफ़ हार्ट रेट डिक्रीज आकर ब्रैडीकार्डिया, अगर हार्ट रेट जो है वो आपकी डिक्रीज है तो उसको हम ब्रैडीकार्डिया कहते हैं। ये हमारे हार्ट साउंड के टोटल कंप्लीट चैप्टर हुआ। दुआओं में याद रखा, ऑन अब्बास फार्मासिस्ट, लाइक माई चैनल एंड सब्सक्राइब माई चैनल। मेरे भाइयों अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।